एक सुनसान मैदान में तेज आंधी के साथ एक नीम का सूखा बीज उड़कर आ गिरा। मिट्टी पथरीली थी, जीवन की कोई उम्मीद नहीं थी। उसी रात पास के गांव से बहता नाला थोड़ा सा पानी छोड़ गया, जिससे बीज ने सांस ली। कुछ दिनों में एक नन्हा पौधा निकल आया। कड़क धूप में वो मुरझाने लगा। तभी रोज वहां से गुजरने वाली एक बूढ़ी गाय अपने मुंह का पानी और पास की घास की नमी पौधे की जड़ों में छोड़ने लगी। समय के साथ वो पेड़ बन गया और गाय को ठंडी छाया मिली। एक दिन खेत फैलाने के लिए पेड़ काट दिया गया। छाया चली गई और गाय चुपचाप उसी जगह बैठी रही।